सुबह की 3 आदतें जो अमीर और सफल लोग अपनाते हैं, आज से ही तुम भी ये 3 आदतें शुरू कर दो। नंबर 1, सुबह सूरज निकलने से पहले उठना। जो व्यक्ति समय को जीत लेता है वही जीवन की बाजी जीतता है। देर से उठने वाला केवल सपने देखता है। नंबर 2, दिन की योजना सुबह ही बनाना। सफल लोग पहले तय करते हैं आज क्या करना है और क्या नहीं। बिना योजना का दिन बर्बादी की शुरुआत है। नंबर 3, सुबह सबसे पहले शरीर और मन को मजबूत करना। थोड़ा व्यायाम करो, ध्यान लगाओ, ताकि दिन भर आलस नहीं, ऊर्जा रहे। कमजोर शरीर मजबूत भविष्य नहीं बना।